and to find our answers. Okay, so P of r equals to 2 pi r. For r equals to 3, we replace r with 3, so that's why we write here 3 equals to 2 multiplied 22 by 7 and multiply by 3. Okay, dear. Why we write here 22 by 7? Because here we have pi in the question, so that's why we write here 22 by 7 or r 3. So we put the values r. Now 2 multiply 22 is 44, and 44 multiply 3 is 132, and divided by 7. Okay, now 132 divided by 7 is 18.85, so that is your answer. Okay, now next question, question number 7. If P of r equals to 4 pi r square, then find P of r for r equals to 8 and pi equals to 22 by 7. Okay. Now in this question, we have the values of r and pi, and we have to find 4 pi r square. Okay. For r equals to 8, we put the values, and in question we replace r with 8. Okay, now according to the question, we have question 4 pi r square. Okay, and here we write 22 by 7 value of pi, and here we write 8 value of r and square according to the question. Okay, now we multiply 4 with 22, that is 88, and 8 square is 64, and divided by 7. Now 88 multiplied 64 is equals to 5632, and divided by 7. Your answer is 804.57. That is your required answer. Okay. Okay, ji. Let's move to the next question. Question number 8. If P of y equals to y power 4 plus 3y cube divided by 2 minus y square plus 1. Now, try to solve this question. In this question, we have the values of y, and one value is y equals to 2, and second is y equals to minus 2. Okay? So, let's start our question. First, we put the y equals to 2. Okay? And then we put y equals to minus 2. Now, first we solve for y equal to 2. That's why we replace y with 2. Okay? We write P of 2 equals to 2 square. Why we write here 2? Because in question we have here y. Okay? Here, y power 4 means 2 power 4. Okay, ji. Next is 3 multiply y cube, and we replace y with 2. So that's why we write here 2. Okay. Here is y square. So that's why we write here 2 plus 1. Okay? So 2 power 4 is 16. When we solve this 2 power 4, it becomes 16. 2 power 8, it be 2 power 3 is 8, and 2 power 2 is 4. Okay? Now, when you multiply 3 with 8, it becomes, kya aayega ji? 24, and divided by 2, 12. Okay. Now we write here minus 3. Why? We write here minus 3 because when we solve minus 4 plus 1, it becomes minus 3. Okay? Greater value have negative sign, so that's why we write here minus 3. Okay? Always we write the sign of greater value. Okay, ji. Now we solve 16
plus 12 minus 3, and our answer is 25. Okay, so let's move to the next question. Okay, now we have same question and we have to find the value for y equals to minus 2. Okay, y equals to minus 2. So we replace y with minus 2. Okay, minus 2 power 4 plus 3 multiply minus 2 power 3 divided by 2 minus minus 2 power 2 plus 1. Okay, now minus 2 power 4 is 16 and minus 2 power 3 is minus 8. Okay, y here becomes minus 8. Okay, यहाँ पर माइनस एट क्यों आया, ये नोट देखें, ये जो साइड पे आपके लिए नोट लिखा है ये देखें आप, इस चीज को समझने की थोड़ी सी कोशिश करें कि ये क्यों आया। ठीक है, ये इसलिए आया, जब भी याद रखें ब्रैकेट के अंदर माइनस साइन हो और साथ कोई भी डिजिट हो, आपके ऊपर पावर इवन हो, जैसे कि ये था माइनस टू पावर फोर, पावर क्या थी, इवन थी। इवन मींस कोई ऐसी पावर जो टू पे डिवाइड होती हो, अगर कोई ऐसी पावर हो तो वो माइनस को प्लस में चेंज कर देता है हमेशा। अच्छा, आगे ये माइनस एट क्यों आया, अगर ब्रैकेट के अंदर माइनस हो, सात नंबर चाहे जो भी हो, वन टू थ्री, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और पावर ऑड हो, जैसे थ्री था तो ये ऑड नंबर है, ऑड नंबर्स जो टू पे डिवाइड नहीं होते, तो हमेशा याद रखें कि वो माइनस माइनस ही रहेगा, वो कभी भी प्लस में चेंज नहीं होगा। ठीक है जी, समझ आ रही है, वो माइनस माइनस ही रहेगा, प्लस में चेंज नहीं होगा। इसलिए आप गौर करें तो माइनस टू की पावर फोर 16, माइनस टू की पावर थ्री इज माइनस एट, पावर इज ऑड, सो दैट्स व्हाई दिस माइनस नॉट चेंज इनटू प्लस। ओके जी, माइनस टू पावर टू इज फोर, वाई फोर बिकॉज पावर इज इवन। ओके, सो दैट्स व्हाई माइनस चेंज इनटू प्लस एंड दिस माइनस रिमेन्स माइनस। ओके, नाउ 16 रिमेन 16 एंड 2 4 जा 8, 4 3 जा 12 एंड हेयर इट बिकम्स माइनस 3। Again, how it becomes minus 3? Minus 4 plus 1 is minus 3. And when we add them, 16 minus 12 minus 3, our answer is 1. So that's why P of minus 2 is equals to 1. So let's move to the next question and question number 9. Okay? Question number 9 is 8x square y square divided by 12x power 4 and y. Okay, in this question we have to reduce it in its lowest form. Okay, इस question में आपने इसको lowest form में reduce करना है, तो देखते हैं कैसे reduce होता है। 8x square y square divided by 12x power 4 अवर y, सबसे पहले हमने इसको कटिंग करनी है 4, कटिंग विद 4, देखिए 4 के टेबल में 8 भी आता है 12 भी आता है, तो सिंपली हम इसको 4 से कटिंग कर लेते हैं। आप इसको 2 से भी कटिंग कर सकते थे, लेकिन 2 से कटिंग करते ऊपर 4 आता नीचे 6 आता, फिर वो दोबारा कटिंग करनी पड़ती, तो हमने एक ही दफ़ा कटिंग की 4 से, 4 2 ज़ा 8, 4 3 ज़ा 12, बाकी इसी तरह ही हमने लिख दिए। अब आगे देखें, अब हमें नज़र आ रहा है कि ऊपर भी x है नीचे भी x है, ऊपर भी y है नीचे भी y है, तो इसमें से हम क्यों ना x और y दोनों कॉमन ले लें। कॉमन लेते हुए अब आपने ये देखना होता है कि मैं कॉमन किस तरह लूँ, वेरिएबल की कौन सी पावर को कॉमन लिया जाए, अब ये देखना पड़ता है। ठीक है, तो इसके लिए ये होता है कि आप देखें वन बाय वन तमाम वेरिएबल्स को अब आपने चेक करना है। इसमें दो वेरिएबल आ रहे हैं एक्स और वाई, एक्स वेरिएबल देखें जी, एक्स वेरिएबल की सबसे लोएस्ट पावर क्या है,
वो है 2 एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर देखें जी y की सबसे लोएस्ट क्या है आपके पास पावर, तो वो है y की पावर 1, ओके। सो दैट्स व्हाई वी टेक कॉमन x स्क्वायर एंड y। आप 1 by 1 तमाम वेरिएबल्स को चेक करेंगे, फिर उन वेरिएबल्स की सबसे छोटी पावर को चेक करेंगे, ठीक है, और जो सबसे छोटी पावर वाले वेरिएबल होंगे वो हमने कॉमन लेने हैं। इसमें कॉमन आता है x स्क्वायर y, सो दैट्स व्हाई वी टेक कॉमन x स्क्वायर y एंड कैंसिल x स्क्वायर y, रिमेनिंग इज 2y डिवाइडेड बाय 3x स्क्वायर, दैट इज योर रिक्वायर्ड आंसर, ओके। नाउ क्वेश्चन नंबर 10, 25 a क्यूब b स्क्वायर डिवाइडेड बाय 14 a स्क्वायर b 4, ओके। इन सॉल्यूशन फर्स्ट ऑफ ऑल वी रीराइट द क्वेश्चन। नाउ अगेन अब हम यहां पर देख सकते हैं कि आप इसे कटिंग नहीं कर सकते 25 और 14 को, ऐसे ही है, क्योंकि ये किसी एक टेबल पे नहीं डिवाइड होते, इसलिए आप इसको कटिंग नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो आप इनमें से कॉमन ले सकते हैं वेरिएबल्स को, ठीक है, वेरिएबल्स को कॉमन ले सकते हैं। उसके लिए ये देखना पड़ेगा कि कौन सा वेरिएबल है जो कॉमन आ सकता है। तो देखें ए ऊपर भी है नीचे भी है, बी ऊपर भी है नीचे भी है, मीन्स के दोनों वेरिएबल कॉमन आ सकते हैं। अब अगला स्टेप क्या होता है, अब आपने ये देखना है कि इनमें से सबसे छोटी पावर कौन सी है वेरिएबल्स की। ए की सबसे छोटी पावर क्या है, 2, मीन्स ए स्क्वेयर, इट्स मीन हम ए स्क्वेयर कॉमन ले लेंगे। बी में देखें छोटी पावर क्या है, बी पावर 4 और बी पावर 2, ओके। सो वी टेक कॉमन बी स्क्वेयर, ओके। सो इन दिस क्वेश्चन वी टेक कॉमन, टेकिंग कॉमन ए स्क्वेयर बी स्क्वेयर, ओके। नाउ व्हेन वी टेक ए स्क्वेयर बी स्क्वेयर कॉमन, वी लेफ्ट 25 a, okay, we have a cube, but when we take common a square then we left a power 1, so that's why we write here 25 a, okay. In denominator we take the a square common, so we left here a b square, so now we cancel a square b square divided by a square b square, and remaining is our answer 25 a divided by 14 b square, which is your required answer, okay ji. Now next question, question number 11, bahut easy question hai, ye bhi bahut simple question hai aaj ke, ummeed hai aap sabko samajh aa rahi hogi. Dekhen pichle jo dono question the usme sirf 2 terms the, isme 3 terms ho gaye hain bas, baki aur isme koi changing nahi hai. Pehla step kya hai, common lene hai ji, कॉमन लेते हैं। देखें जो न्यूमेरिकल नंबर्स हैं 16, 12, 20, क्या ये तीनों एक टेबल पे डिवाइड होते हैं, तो ये होते हैं। ये भी 2 पे होता है, 2 पे 2 पे, हमने 2 कॉमन क्यों नहीं लिया, कि जो आंसर आते हैं वो दोबारा 2 पे डिवाइड होते हैं। कॉमन लेते हुए हमेशा याद रखें कि आपकी कोशिश होनी चाहिए कि मैं बड़े से बड़ा नंबर कॉमन लूँ, तो इसमें 4 ग्रेटर नंबर था, इससे ऊपर कोई ऐसा नंबर नहीं है जो कि इन तीनों वैल्यूज़ को डिवाइड कर सकता हो, दैट्स वाई वी टेक कॉमन 4, बिकॉज 4 कैन डिवाइड 16, 12 एंड 20, ओके ओके जी। फर्स्ट स्टेप इज वी टेक द कॉमन 4, सो दैट्स वाई वी राइट हियर 4, 4 3 इज 12, 4 5 इज 20, ओके जी। नाउ now we take the common variables, okay. First of all we check the variable a, okay, and then check the variable b, okay. Also check the lowest power of a, lowest power of a is a cube, so that's why we take the common a cube from the numerator and denominator, okay. Now next is b, so lowest power of b is 4, so that's why we take the common b power 4 from numerator and denominator, okay. From numerator when we take common
4 a cube b power 4, we have 4 a cube b cube. Okay, now in denominator we have 3b plus 5a square. Okay, now in next step you have to cancel a cube b power 4 divided by a cube b power 4, and remaining your answer is 4 a cube b cube divided by 3b plus 5a square. Okay ji, now let's start the next question. Question number 12. In solution, first of all we rewrite the question. 18 m power 5 x cube divided by 27 x power 8 m power 4 minus 36 m power 6 x power 6. Okay, now again we follow the same steps which we have done in the previous question. Okay, again we take common 9. Okay, when we take the common 9, 9 2s are 18 and 9 3s are 27, 9 4s are 36. Okay, dear. Now again we check the variables m and x, and also find the lowest form of m and lowest form of x. Okay, from numerator and denominator we have find m power 4 is the lowest in all the terms, and x power 3 is lowest term in all the terms. So that's why we take common m power 4. So we left here m, and in denominator we take common x cube. When we take common m power 4 and x cube from the 27 x power 8 m power 4, so we left here 3 x power 5 minus 4 m square x cube. Okay, now we cancel here 9 m power 4 x cube cancel with 9 m power 4 x cube. So remaining is 2m divided by 3x power 5 minus 4 m square x cube. That is your required answer. Okay, okay ji, now let's move to the next question. Question number 13. 5c minus 5d divided by c square minus d square. Okay, the in solution, first of all we rewrite the question. 5c minus 5d divided by c square minus d square. In this question, simply we use the formula of a square minus b square equals to a minus b, a plus b. Okay, you have to check this formula. A square minus b square equals to a plus b, a minus b. Okay, we apply this formula on c square minus d square. So that's why we write here c plus d, c minus d. And we cancel this c minus d, cancel with c minus d. So remaining is 5 over c plus d, which is your required answer. Okay, now next question, question number 14. X square minus y square divided by 3y minus 3x. Okay, in solution, first of all we have to rewrite the question. X square minus 3, x square minus y square divided by 3y minus 3x. Okay, again in this question again we use the formula of a square minus b square, that is equals to a minus b and a plus b. Okay, so we open the formula, x square minus y square equal to x minus y, x plus y. Okay, now in this question we don't cancel x minus y and y minus x. Kyun cancel nahi kar sakte, uski bhi ek reason hai. Uski reason ye hai, agar aap gaur se dekhen, in x minus y x is positive and y is negative, but in denominator y is positive and x is negative. Samajh aayi aapko ke numerator mein x positive hai, y negative hai, lekin agar denominator mein check kiya jaye to y aapke paas positive hai aur x negative hai, to ye dono to same nahi hue. Agar ye same nahi hai to hum isko cancel nahi kar sakte. तो पहले हम इनको सेम बनाएंगे, फिर हम इनको कैंसिल करेंगे. तो सेम बनाने के लिए सिंपल सी बात है,
कि जो y ऊपर नेगेटिव है उसको पॉजिटिव करना पड़ेगा और जो x ऊपर पॉजिटिव है उसको नेगेटिव करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम माइनस वन को कॉमन लेंगे, तो जब माइनस वन कॉमन आएगा या आप कह सकते हैं कि जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो इनके साइन चेंज हो जाएंगे, नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव हो जाएगा। अब देखें y माइनस एक्स सेम हो गया डिनोमिनेटर के y माइनस एक्स की तरह, और ये दोनों कैंसिल होके ऊपर न्यूमिनेटर में आपके पास बचा x प्लस वाई, डिनोमिनेटर में बचा 3, विच इज़ योर रिक्वायर्ड आंसर। सो टुडे आवर लेक्चर इज एंड, नाउ इट्स टाइम टू क्वेश्चंस। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी फॉर हेल्प, आई एम हेयर टू हेल्प यू। आवाज की जरूरत नहीं है, टेक्स्ट करेंगे। अरे आप यू कैन टेक्स्ट मी, एक मिनट। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातुहु, मैं फराद हूँ। एक बच्चे ने इस्लाम का है, आवाज़ नहीं आ रही जी, आवाज़ क्यों नहीं आ रही? आप हैंड फ्री यूज़ करें और अपना इंटरनेट चेक करें। आप दोबारा यही है जी, आवाज़ नहीं आ रही। इतना बड़ा क्यों ओपन किया है, छोड़ें जी। मैं इतना बड़ा ओपन नहीं करता हूँ, बट छोड़ें। अगर आपको हैंड फ्री लगाए हुए भी आवाज़ नहीं आ रही तो इसका मतलब है आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो सही नहीं है। अच्छा जी, अनएबल टू अंडरस्टैंड क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 आपको समझ नहीं आई, ठीक है, दोबारा एक्सप्लेन कर देते हैं क्वेश्चन नंबर 8 को, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 का कौन सा पार्ट समझ नहीं आया आपको? ओके जी, सेकंड पार्ट, ठीक है, सेकंड पार्ट अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं क्वेश्चन नंबर 8 का सेकंड पार्ट दोबारा एक्सप्लेन करता हूं। देखें इसमें भी आपने y इक्वल्स टू माइनस 2 ही पुट करना था, माइनस 2 पावर 4 प्लस 3 मल्टीप्लाई माइनस 2 पावर 3 डिवाइडेड बाय 2 माइनस इनटू माइनस 2 पावर 2, माइनस 2 पावर 4 इज 16। ओके जी, आगे माइनस 2 पावर 3 इज माइनस 8, ये भी ठीक है, माइनस 2 पावर 2 4, ठीक है, 3, अब 2 4 जा 8 कैंसिल कर दिया हमने, 4 3 जा 12, तो ये 12 इसलिए आया, माइनस 4 प्लस 1 माइनस 3 आया, माइनस 12 माइनस 3 माइनस 15, 16 माइनस 15 1, दैट इज योर रिक्वायर्ड आंसर। और ये नोट मैंने पहले आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि ये नोट क्यों है और ये नोट किस वजह से लिखा गया है। अब एक और क्वेश्चन, ओके जी, एक्सप्लेन पार्ट 13, चलें पार्ट 13 को एक्सप्लेन कर देते हैं। मुसव्विर आपको आवाज आ रही होगी, अपना नाम चेंज करें,
जो आपका नाम है वो ही लिखें। चलें जी, आज के बाद ये पक्का मेरी क्लास का रूल होगा, जिस बच्चे का अपना नाम नहीं होगा उस बच्चे को आंसर नहीं किया जाएगा। ओके, और ये भी हो सकता है कि कल से मैं उस बच्चे को रिमूव कर दूं, उसके लिए लेक्चर में कोई जगह नहीं है। लेक्चर सिर्फ उसी के लिए है जो कि आके लेक्चर अटेंड करना चाहता है और वो सुनना चाहता है। ठीक है, सबसे पहले तो कल आपने सब ने वीडियो अपनी स्टॉप करनी है, अभी भी स्टॉप है, बाय डिफ़ॉल्ट ही स्टॉप ही होगी जब आप मीटिंग में आएंगे। अगर किसी की ना हो तो वो मीटिंग को स्टॉप कर दे। पॉइंट नंबर 13 एक्सप्लेन करता हूँ दोबारा आपके लिए। 5c माइनस 5d डिवाइडेड बाय c स्क्वायर माइनस d स्क्वायर। देखें, सबसे पहले हमने क्वेश्चन को रीराइट किया। इस क्वेश्चन में आपने फार्मूला यूज़ करना है, कौन सा फार्मूला? देखें, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इक्वल्स टू ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी। ये फार्मूला आपने यूज़ करते हुए अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना है। डिनोमिनेटर में आपके पास क्या है? सी स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर। ओके, तो अगर आप ये फार्मूला इस पर ओपन करें तो क्या बनता है? सी माइनस डी सी प्लस डी, हमने वही लिखा। सी माइनस डी कैंसिल हो गया, न्यूमिनेटर में क्या बचेगा? 5। डिनोमिनेटर में क्या बचेगा? सी प्लस डी। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 13। एनी प्रॉब्लम? अगर आपको और कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैंने मुसफिर को वेटिंग रूम में डाल दी। ओके जी, मैंने आपसे कहा था कि नाम चेंज करें, मुसफिर आपने नाम नहीं चेंज किया, मैंने आपको वेटिंग रूम में डाल दिया, अब आप मीटिंग का हिस्सा नहीं है। बाकी बच्चों को एंड लास्ट पार्ट टू आल्सो। ओके जी, लास्ट पार्ट भी देख लेते हैं एक दफा। लास्ट पार्ट में ये है कि एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय 3y माइनस 3x। ओके, सो इन दिस क्वेश्चन अगेन वो यूज द फार्मूला ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो हमने वो फार्मूला यूज़ किया। फार्मूले को यूज़ करते हुए फार्मूला ओपन करें तो x माइनस वाई एक्स प्लस वाई आते हैं। ओके, अब अगर आप देखें तो ये x माइनस वाई है, ये क्या है? y माइनस एक्स। दोनों सेम तो नहीं हुए। ऊपर x पॉजिटिव है, नीचे x नेगेटिव है, ऊपर y नेगेटिव है, नीचे y पॉजिटिव है, तो ये दोनों कैंसिल नहीं हो सकते। तो इनको कैंसिल करने के लिए सबसे पहले तो इन्हें सेम बनाना पड़ेगा। जब सेम बनाएंगे उसके बाद ही ये कैंसिल होंगे। तो इनको सेम बनाते हैं पहले। सेम बनाने के लिए मैंने ऊपर वाले जो न्यूमिनेटर x माइनस वाई है इसमें से माइनस कॉमन ले लिया, और जब माइनस कॉमन लिया तो आपका जो पॉजिटिव एक्स था वो नेगेटिव एक्स में चेंज हो गया, और जो नेगेटिव वाई था वो पॉजिटिव वाई में चेंज हो गया। ओके, ये सिर्फ इनको सेम बनाने के लिए ऐसा किया गया। क्योंकि अब ये दोनों सेम हो गए हैं इसलिए इन्हें कैंसिल कर दिया। ऊपर एक्स प्लस वाई था और नीचे 3, और यही आपके पास रिक्वायर्ड आंसर था। ओके जी, एनीवन, एनी प्रॉब्लम? अभी जी आपने क्वेश्चन, इसको लगता है चैट करना नहीं आता। रेज हैंड किधर गई है? हिफ्सा, तू जा दोबारा एंड फ्री दो जरा। एंट्री लगाई, ये उतर गया। अस्सलाम जी, बोले
ये एक बच्ची ने हैंड रेज किया था, आपको चैट करना नहीं आता? अगर आपकी क्लास का कोई बच्चा नहीं है तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, अल्लाह के बंदे उन्हें इन्फॉर्म करें कि ये आपको ग्रुप शायद बना हुआ होगा, उसमें वो ऐड होंगे, बल्कि उन्हें लिंक जाता है, ठीक है? उन्हें पता है, वो खुद नहीं ज्वाइन हो रहे। ओके जी, एनी प्रॉब्लम? अच्छा, ये एक स्टूडेंट है, इसको अभी भी लास्ट पार्ट समझ नहीं आया। कोई नहीं, चले मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देता हूँ। लेकिन एक्सप्लेन करने से पहले आप ये बताएं, जिन्हें समझ नहीं आया, उन्हें आवाज़ आ रही होगी कि इंग्लिश में बोलने की वजह से समझ नहीं आ रहा, मैं उर्दू में एक्सप्लेन कर दूँ तब समझ आएगा? अगर कोई ऐसा इशू है तो बता दें, मैं फिर उसी में एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है? ओके जी, जिसमें मर्जी कर दें। एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय 3y माइनस 3 है। ठीक है, देखें इसमें आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर है, तो सबसे पहले तो हमने इसका फार्मूला जो है वो ओपन करना है। फार्मूला ओपन करना है आपने, फार्मूला आपके साथ ये लिखा हुआ है राइट साइड पे, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इक्वल्स टू ए माइनस बी ए प्लस बी, ठीक हो गया। अब जब आपने फार्मूला ओपन किया तो एक्स माइनस वाई एक्स प्लस वाई बन गया, यहाँ तक तो आपको समझ आ गया होगा। अब देखें एक्स माइनस वाई है, नीचे है वाई माइनस एक्स, ये कैंसिल नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि सेम नहीं है, जो ऊपर नंबर नेगेटिव है वो नीचे पॉजिटिव है, और जो वेरिएबल ऊपर पॉजिटिव है वो नीचे नेगेटिव है, ठीक है? तो जब ये दोनों सेम ही नहीं है तो उस सूरत में आपके ये कैंसिलेशन ही नहीं हो सकती। समझ आ रही है आपको? तो देखें, इनको कैंसिल करने के लिए सबसे पहले आपको सेम बनाना पड़ेगा, तो सेम बनाते हैं। नीचे क्या है? y पॉजिटिव है। सेम बनाने के लिए माइनस वन को कॉमन लेते हैं, जब माइनस वन कॉमन लेंगे तो ये माइनस वाई प्लस वाई हो जाएगा। ऐसे ही है, देखें फाइव है, अगर फाइव को आप माइनस से मल्टीप्लाई करो क्या बनेगा? माइनस फाइव बनेगा ना। अगर आपके पास टेन है, माइनस से मल्टीप्लाई करो तो वो क्या बनेगा? माइनस टेन बनेगा, ठीक है? अब इसी तरह एक्स माइनस वाई है, तो अगर आप एक्स को माइनस से मल्टीप्लाई करें या कॉमन लें तो वो माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस वाई था तो वो पॉजिटिव वाई हो गया। अब ये देखें सेम हो गया, अब इनको कैंसिल कर दिया, सेम हो गया, ऊपर क्या बचा? एक्स प्लस वाई, और नीचे क्या है? थ्री और साथ माइनस, ये आपका आंसर है। आप बताएं समझ आया? ओके जी, अगर आप में से किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, समझ आ गया, चले अल्लाह का शुक्र है, समझ आना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात है कि अगर आपको क्वेश्चन समझ नहीं आया तो आप बार बार पूछ रहे हैं, ठीक है? बाज़ुकात बच्चा एक दफा पूछता कहता है, दूसरी दफा ना ही पूछे, ये ना हो सर सुना दे, तो कोई नहीं, मेरी क्लास में आप मुझसे चाहे 10 दफा पूछें, 20 दफा पूछें, कोई इशू नहीं है, मैं आपको बताने के लिए तैयार हूँ। लेकिन जब मीटिंग एंड हो तो हर बच्चा ऐसा हो जिसको पूरा लेक्चर A to Z समझ आ चुका हो,
ठीक है, बस ये आपने कोशिश करनी है। तो लेक्चर एंड होने में मैक्सिमम 2 मिनट्स रहते हैं आपके पास, अगर किसी का कोई भी क्वेश्चन है तो मुझसे पूछ सकता है। सो हरी आप, अगर नहीं है तो भी बता दें ताकि हम लेक्चर को एंड कर दूं मैं, ठीक है। और अपने बाकी क्लास फेलोज को भी बताएं कि क्लासेस अटेंड करें वो। गुड, शाबाश, चलें ऐसा ही होना चाहिए। अगर आपको इतना अच्छा समझ आ गया कि अब आप खुद क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। आप इनको साथ साथ आप नोट करते जाएं नीट कॉपीज पे, जब आप स्कूल आएंगे तो इंशाल्लाह ये नीट कॉपीज आपकी चेक हो जाएंगी। ओके, तो मीटिंग का टाइम एंड हुआ जाता है। सो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। मोमिना कमर, आपने भी क्वेश्चन किया और अभी मीटिंग एंड होने में ऑलमोस्ट 1 मिनट और 20 सेकंड रह गए हैं। अब आपको क्वेश्चन नंबर 111 भी समझना है। टाइम से मैसेज किया करें, मैं कोशिश करता हूँ जहाँ तक समझा सका, क्योंकि उसके साथ ही मीटिंग का टाइम ख़त्म, वो ऑटोमेटिकली एंड हो जाएगी, इसलिए समझ लें जितना समझ आ गया आपको। देखें थोड़ा जल्दी से समझाता हूँ। 16 a^6 b^7 डिवाइडेड बाई 12 a^3 b^5 + 20 a^5 b^4। इस क्वेश्चन में आपने क्या करना था, सिंपली आपने कॉमन लेना था, ठीक है। कॉमन लेना है 16, 12 और 20 में, 4 के टेबल पे तीनों डिवाइड होते हैं। आपने 4 कॉमन ले लिया। फिर दूसरा स्टेप ये होता है कि आप देखें वेरिएबल्स ए सब में आ रहे हैं ना, तीनों में, ठीक है। अब ए की सबसे छोटी पावर क्या है वो देख लो, वो कॉमन ले लो। बी की सबसे छोटी पावर क्या है वो कॉमन ले लो। जब आपने ये तीनों चीज़ें कॉमन ले ली, ए की पावर 6 थी, ए की पावर 3 जब कॉमन आ गई तो ए पावर 3 ही रह गया। जब बी की पावर 7